आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे बुजुर्गों और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज आए हैं हम जिला हापुड़ में सौगढ़ गांव में, जहां पर अरबाज भाई ने एक छोटा सा अपना बैकयार्ड पोल्ट्री फार्म कर रखा है। उन्होंने अपने खेतों में ही अपनी मुर्गियों को पालने का इंतजाम कर रखा है और जहां वो अपनी मुर्गियों को बहुत अच्छे से केयर करते हैं और उनसे फायदा उठाते हैं। तो चलिए कुछ अलग करते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। अरबाज खान, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रवि जॉन फार्मिंग लीडर में जी। आज हम आपके पास यहाँ आए हैं आपका फार्म देखने। फार्म क्या है? फार्मी है, खेती है, सब कुछ है, खुशहाली है, हरियाली है, हर चीज़ आपके फार्म में दिखाई दे रही है। तो ये जो आपने देसी मुर्गियों का पालन कर रखा है, वो कितने पैसे से और किस टाइप से और क्या सोच के स्टार्ट किया था? जी, ये बहुत कम पैसों में हो जाता है काम और अच्छा। इसमें आमदनी भी बढ़िया है। जी नहीं, जैसे कि अब ये देसी मुर्गियां हैं, जी तो आप अगर इस देसी मुर्गी का बच्चा खरीदते हैं, जब स्टार्टिंग में हम जी। शुरू करेंगे तो बच्चा खरीदेंगे, जी, तो ये बच्चा आपको कितने का पड़ेगा? ये 50 रुपए तक का बच्चा मिल जाता। अच्छा, देसी मुर्गी का जो बच्चा है वो 50 रुपये का मिल जाएगा। जी और अब जैसे कि मान लिया 50 रुपये का आपने ये बच्चा ले लिया, आपने इनके रहने के लिए जगह अपने तरीके से बना रखी है, कोई ज़्यादा बड़ा इन्वेस्टमेंट जी। नहीं कर रखा, क्या ज़्यादा बड़ी बिल्डिंग नहीं है, ज़्यादा बड़ा शेड नहीं कर रखा आपने, तो मतलब कम ही खर्चे में आपने ये जुगाड़ जोड़ रखा है। जी। तो जैसे 50 रुपये के हिसाब से आपने बच्चा लिया, तो आपके पास अब इस टाइम कितने बच्चे हैं? इस टाइम तो सर 70 बच्चे हैं। अच्छा, आपके पास ये देसी मुर्गी के जो है 70 बच्चे हैं। अब इसमें मेल कितने हैं, फीमेल कितनी है, मतलब मुर्गे कितने हैं और मुर्गी कितनी है? इसमें आधे तो मुर्गे हैं और आधी मुर्गी हैं। अच्छा, आधे मुर्गे हैं, आधी मुर्गी हैं। जी अब जैसे कि आप आधे आधे कह रहे हो, तो मुर्गी तो अब ये आगे आने वाले टाइम में अंडे देने लगेगी, जी। लेकिन जो ये मुर्गे हैं, इतने मुर्गों का क्या करेंगे? क्या आप उन्हें चिकन के पर्पज से बेचेंगे? हाँ सर, चिकन के पर्पज से बेच देंगे और कुछ बच्चे रख लेंगे मुर्गे। अच्छा, कुछ मुर्गे ब्रीडिंग के लिए आप रख जी। लेंगे और बाकी जो फालतू होंगे वो आप वो सेल कर देंगे। जी। तो जैसे कि देसी मुर्गा है और जो फार्मी मुर्गे होते हैं, जो जी बॉयलर वगैरह और जो नस्लें हैं, उनकी तुलना में ये किस रेट बिकता है? सर, ये तो 600-700 रुपये का मुर्गा जाता है। अच्छा, पीस से जाता है या वेट से, मतलब कैसे? ये पीस से जाता है। अच्छा, ये जैसे मुर्गा ये बड़ा हो गया, जी बस दिखाया सीधा ये मुर्गा है भाई, ये 600-700 रुपये का मुर्गा चला जी। गया। तो अगर मान लिया बॉयलर हम देखें तो क्या होता है कि 2-2.5 किलो का मुर्गा हुआ, हाँ, तो वो ज़्यादा 120 120 30, हाँ ऐसे करो तो ऐसे मतलब ही। 200-250 रुपये से ज़्यादा जी। का नहीं बिकेगा वो। जी तो कुल मिला के इसमें जो है हमें बेनिफिट है। जी अब एक चीज़ है अरबाज भाई, के लोग कहते हैं कि वो जल्दी तैयार हो जाता है जी। और ये तैयार होने में थोड़ा लेट है। ये लेट हो जाता है। हाँ, तो वो कितने दिन में तैयार हो जाता है और ये कितने दिन में तैयार होता है? वो तो 35 दिन में 30 दिन में तैयार हो जाता, लेकिन ये लेकिन ये तो 2-3 महीने लेता कम अच्छा, से ये कम। 3 महीने लेता है। जी, 3 महीने। बेरोजगार के लिए रोजगार कहाँ है? उनके लिए रोजगार का आइडिया यहाँ है। हर रोजगार के बारे में सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। जानिए रोजगार से जुड़ी हर बात हिंदी में। सर्च कीजिए मेरा चैनल रवि जॉन बिजनेस आइडिया यूट्यूब पर। सी समथिंग बिजनेस, सी समथिंग न्यू। तो ये कहीं ना कहीं इसमें तो ज़्यादा टाइम लगा। जी जी, टाइम कोई बात नहीं, टाइम लग रहा है, अच्छा लेकिन खर्चा भी कुछ नहीं है इसका। अच्छा, उसमें खर्चा है 35 दिन में? जी, उसमें कितना बहुत खर्चा खर्चा आ जाता आता, है? उसमें 1700-1800 रुपये का एक कट्टा आता फीड का? जी जी। एक कट्टा एक दिन चलता, वो ख़त्म कर देते 1700 रुपये का कट्टा एक दिन में। अच्छा, वो जो फार्मी बॉयलर मुर्गे हैं वो 1700-1800 कट्टा आता है, वो उसे खत्म कर देते हाँ, हैं। 500 बच्चे एक दिन में ही खा जाते हैं। 500 वो बच्चे शाम एक दिन तक। में खा जाते हैं। लेकिन इसमें क्या है? इसमें कुछ भी खर्चा नहीं है। ये चारों तरफ जो जंगल है, जी। इसके कीड़े मकोड़े खाते हैं, जिससे फसलों को भी नुकसान नहीं होता।
अच्छा हाँ, मैं जैसे देख रहा हूँ कि जी। आपके यहाँ पे सब्जी की खेती हो रही है, आपके इधर ये देखो खेत के अंदर घूम रहे हैं, वहाँ पे जी। चुग रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो कीड़े मकोड़े फसलों को नुकसान देते हैं ये उन्हें खा के अपना पेट भर लेते हैं, जी। और उसके बाद फिर ये हमें देते हैं बहुत सुंदर सुंदर अंडे। जी। तो आपका यही कहना है कि माना कि ये मतलब 3 महीने में बेचने लायक हो गए, जी। मतलब हमने केवल 50 रुपये का बच्चा लिया और वो 50 रुपये का बच्चा 3 महीने ऐसे ही हमने पाला। जी। पाला क्या, ऊपर वाले ने पाला, ये तो हाँ ये जी। प्रकृति में ही घूम के इसने अपना पेट भर लिया। हमने कोई दाना नहीं खिलाया, कुछ नहीं खिलाया, जी। पानी रखा, पानी भी ये जो है यहाँ जो चल रहा है आपके खेतों की सिंचाई के लिए, जी। उसमें से इन्हें पानी पी लेना, पानी भी नहीं रखना है। जी। और उसके बाद 3 महीने बाद ये सेल के लिए 700-800 रुपये जी। का आपका बिक जाता है, यानी कि 50 रुपये से आपको 800 रुपये आमदनी कहीं ना कहीं हो गई। जी। अब जैसे कि आपने बताया कि आधे मुर्गे हैं और आधी मुर्गियां, जी। तो ये मुर्गे तो आप चिकन पर्पज से बेच देंगे जी। और कुछ बच्चे ब्रीडिंग के लिए रख लेंगे। जी। तो जो आपकी आधी मुर्गियां हैं, जी। फिर जब वो अंडे देने शुरू करेंगी तब आपको उससे भी आमदनी शुरू हो जाएगी। जी। तो जैसे एक मुर्गी बच्चा छोटा पालने के बाद कितने दिन में जो है अंडे देना शुरू करती है? वो तो सर उसके लिए 4 महीने लग जाते हैं। अच्छा, एक बच्चा 4 4 महीने तक पालना होता है, जब उसके बाद वो अंडे देना शुरू हाँ करता जी। है। अच्छा, 4 महीने का पीरियड होता है। जैसे कि आप गर्मी आपने एक बच्चा पाला, जी। गर्मी से ये बरसात का टाइम आपने एक बच्चा पाल लिया, हाँ। और वो सर्दी आते ही आपके अंडे देने शुरू करता है। जी। तो इसका जो अंडा है, जैसे वो अंडा है उसकी तुलना में वो अंडा जो फार्मी अंडा है जी। उसका क्या रेट होता है? सर फार्मी अंडा तो 3-4 रुपए का जाता जी जी। मार्केट के अंदर, जी। और जो देसी अंडा होता है ये कम से कम 8-9 रुपए का बिक जाता है। अच्छा, मतलब वो 3-4 रुपए का है और ये जो है 8 से 9 रुपए 10 रुपए तक का होता जी। है। कहीं ना कहीं मतलब दुगना फर्क है। जी। अच्छा, एक और छोटा सा क्वेश्चन कि इसकी मांग कितनी है उसके मुकाबले? सर भाई, वो तो मार्केट में है, रखा है जी। अवेलेबल, लेकिन इसकी मांग कितनी है? सर इसकी डिमांड बहुत है, मांग बहुत है इसकी मार्केट के अंदर। जी। इसकी डिमांड भी पूरी नहीं हो पाती मार्केट अच्छा, के मतलब अंदर। लोगों मार्केट में जो है बहुत ज़्यादा डिमांड है, जी। इसकी कोई डिमांड पूरी नहीं हो जी पाती, नहीं। क्योंकि जो भी अंडे खाने वाले हैं उसी से काम चलाते हैं। जब जी। मिलता ही नहीं है तो क्या इसे जी। कहाँ से लेंगे, बहुत कम तादाद में होता है। तो जैसा आपने कहा कि इसमें खर्चा भी नहीं आया, क्यों आपकी मुर्गियाँ जी। ऐसे ही खेतों में और आपकी फसलों में चुग के अपना काम चला लेती हैं, और इसका जो अंडा है वो भी महंगा है। जी। तो कहीं ना कहीं मैं देखूं कि ये बहुत फ़ायदे की चीज़ है। जी। खर्चा कुछ नहीं हुआ, लागत भी कम लग रही है और सब कुछ जो है लेवल है। बेरोजगार के लिए रोजगार कहाँ है? उनके लिए रोजगार का आइडिया यहाँ है। हर रोजगार के बारे में सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। जानिए रोजगार से जुड़ी हर बात हिंदी में। सर्च कीजिए मेरा चैनल रवि जॉन बिजनेस आइडिया यूट्यूब पर। सी समथिंग बिजनेस, सी समथिंग न्यू। तो अरबाज भाई, जैसा कि आप इस काम को कर रहे हैं, जी। तो इस काम से आप कितने खुश हैं? जिस काम से बहुत खुश हैं। इस काम से जो मुर्गी अंडे देती हैं ये मार्केट में बिकता है। जी। ये घर का खर्चा आराम से निकल जाता है इससे। अच्छा, जो रोजाना आपकी जी। मुर्गियां अंडे देती हैं उससे जो है आपके घर का जो रोज का खर्चा है जी। वो सब मेंटेन हो जाता है। मेंटेन हो तो जाता मतलब है वो सब। कोई टेंशन नहीं है उसके जी। बारे में, मतलब इसलिए आप इससे पूरी तरह खुश हैं। जी। और अरबाज भाई, एक चीज़ और बताओ कि जैसे कोई बेरोजगार किसान है, जी। किसान हैं, खेती से इतनी बड़ी आमदनी नहीं हो पा रही है, और वो इस मुर्गी पालन को करना चाहें, तो वो कितने कम से कम करें, और उनसे आप क्या कहना चाहेंगे? सर वो कम से कम 70-50 बच्चों से मैं वो कर आप सकते हैं। 50 बच्चों से जी। स्टार्ट कर सकते हैं। जी, स्टार्ट कर सकते हैं 50 बच्चों से। हम्म, उसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं आएगा हम्म, और आमदनी भी बढ़िया होगी। जो किसान भाई है इस काम को करें, जी इसमें बढ़िया प्रॉफिट है, जी। बढ़िया कमाई है, आमदनी ठीक है। और हमारे आसपास जो फसल है इनमें जो कीड़े पैदा होते हैं, अच्छा, जो हमारी खेती में कीड़े लगते जी, हैं, उसे भी ख़त्म कर देती हैं, उसे खा लेती हैं सबको। तो हमारी उस- फसलों को भी कोई नुकसान कोई फसलों को कोई नुकसान नहीं होता उससे। नहीं। जी। तो अरबाज भाई, किसान साथियों को इस फार्मिंग के बारे में, ये देसी मुर्गी फार्मिंग के बारे में जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो किसान साथियों, आपने ये वीडियो देखी और अरबाज भाई से देसी मुर्गी पालन के बारे में जानकारी ली।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को शेयर जरूर करें जिससे कोई भी मेरा बेरोजगार किसान भाई इससे लाभ उठा सकते। तो किसान साथियों, ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जॉन फार्मिंग लीडर से।